मैं इतना शरीफ हूं कि मोबाइल में अलार्म भी सॉरी बोलकर बजता है। सुबह उठने का मन नहीं करता तो अलार्म को बोलता हूं, भाई आज रहने दे। और अलार्म भी बोलता है, ठीक है सर, कल कोशिश करेंगे। मैं जब डाइट पर होता हूं तो खाना मुझे देखकर ही मोटा हो जाता है। और जब एक्सरसाइज करता हूं तो पसीना भी बोलता है, भाई तू बैठ जा, मैं अकेला भाग लेता हूं। अगर आपको ये जोक पसंद आया हो तो सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल कर दो, क्योंकि ऐसे ही मजेदार वीडियो रोज आने वाले हैं।